हाय गाइस, सो वेलकम टू अनदर न्यू वीडियो। आज की वीडियो में मैं आप लोगों को जिस गाड़ी का रिव्यू करवाना चाह रहा हूँ उसका नाम है एक्वा। इसका लेटेस्ट मॉडल आप लोगों ने लास्ट वीडियो में देखा होगा। Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh. इसकी डिमांड है भाई 43 लाख। ये जो है 17 मॉडल है और 19 रजिस्टर है। हम लोग बिना टेस्ट के देखते हैं हमें जो है 43 लाख में क्या क्या देखने को मिलता है। सबसे पहले तो इसके फ्रंट की बात करते हैं। फ्रंट पे आप लोग चेक कर सकते हैं, यहाँ पर आप लोगों को इसका बम्पर मिलता है और ये जो बम्पर नजर आ रहा है आप लोगों को, ये आप लोगों को जो है बम्पर रिपेयर हुआ पड़ा है, इसलिए ये जो है ना थोड़ा खराब है, क्रैश हुआ पड़ा है। तो इसके साथ साथ इसकी लाइट्स की बात की जाए तो यार आप लोगों ने लेटेस्ट मॉडल में देखी होगी, काफी डिफरेंट है इसकी लाइट। लेकिन ये जो है ना उसका पुराना मॉडल है तो ये लाइट्स इसमें दी जाती है। इसके साथ साथ यहाँ पर आप लोगों को नीचे भी एक लाइट्स दी जाती है और नीचे जो है बम्पर काफी स्टाइलिश दिया जाता है। राइट साइड का भी ये भी कुछ सीन है। यहाँ पर भी आप लोगों को जो है ना बम्पर थोड़ा सा खराब नजर आ रहा है क्योंकि ये जो है बम्पर रिपेयर हुआ पड़ा है। तो इसके साथ साथ यहाँ पर आप लोगों को जो है ना यार स्टाइलिश का बम्पर दिया जाता है और यहाँ पर ग्रिल भी दी जाती है। इसका लोगो भी काफी स्टाइलिश दिया जाता है। इसके अंदर जो ब्लू लाइन लगाई गई है मैं कहता हूँ एकदम जो है ना फर्स्ट क्लास है। बिना टेस्ट के इसके जो है लेफ्ट राइट की बात करते हैं और फिर जो है इस गाड़ी के अंदर चलेंगे, इसके फीचर की बात करते हैं। फ्रंट की तो फ्रंट जो है आप लोगों को होंडा सिटी की तरह ऐसे नीचे होता हुआ नजर आएगा। आप लोग चेक कर सकते हैं, यहाँ से ऐसे नीचे उतर रहा है, जो है ना काफी ज्यादा स्टाइलिश है। आप लोग चेक कर सकते हैं, काफी ज्यादा जो है पर्दे की स्क्रीन भी यहाँ पर दी गई है। वाइपर भी आप लोग चेक कर सकते हैं, यहाँ पर आप लोगों को लाइन दी जाती है जहाँ से आप लोगों का पानी यहाँ पे लगता है। फिर इसके साथ साथ इसके टायर भी काफी स्टाइलिश है, उसके अंदर भी आप लोगों को जो है ना लोगो नजर आता है। इसके साथ ही साथ इसके लेफ्ट साइड की बात करने से पहले मैं आप लोगों को इसके बहुत ही मजे का फीचर बताऊंगा। यहाँ पर आप लोग चेक करें, इसको अनलॉक करते हैं तो ये देखिए कितना स्टाइलिश ये गाना लगता है। और इसके साथ साथ यहाँ पर आप लोगों को दिया जाता है, ये भी काफी स्टाइलिश है, काफी ज्यादा जो है ना गाड़ियों में आता है। तो इसके अंदर के फीचर ये तो खैर हम लोग बाद में बात करते हैं। अब बिना डेमेज के इसकी जो है बैक साइड की बात करते हैं, जो है ना काफी स्टाइलिश का दिया जाता है। जैसा कि आप लोगों ने देखा था इसके जो है ना लेटेस्ट मॉडल में बहुत ही ज्यादा जो है ना डिफरेंट है। यहाँ पर आप लोगों को छोटा सा गैप मिलता है और साथ साथ यहाँ पर आप लोगों को पेट्रोल का सिस्टम है। यहाँ पर आप लोग अंदर से इसको खोलेंगे। इसके साथ साथ बैक साइड आप लोग चेक कर सकते हैं, यहाँ पर आप लोगों को जो है भाई मिलती है लाइट्स, काफी स्टाइलिश है, आप लोग चेक कर सकते हैं। और इन लाइट्स का जो है ना कोई मकसद नहीं है, ये जो है वैसे स्टाइलिश लगाई गई है। जब आप लोग नाइट में जाते हैं तो आप लोगों को जो है ना काम आती है। इसके साथ साथ यहाँ पर आप लोगों को लाइट्स मिलती हैं और ये भी वाइपर मिलता है यहाँ पर, और छोटा सा लोगो छोटा मिलता है यार। यहाँ पर V8 में इतना बड़ा लोगो आता है। और इसके साथ साथ यहाँ पर आप लोग इसकी कंडीशन भी चेक कर सकते हैं और इसके साथ साथ यहाँ पर भी लाइट्स दी जाती है। नीचे भी इसकी डिक्की की स्पेस दिखाते हैं, अभी आप लोगों को दिखाता है यार। इसकी डिक्की की स्पेस आप लोगों को जो है ना अनलॉक करके यहाँ पर बटन है, यहाँ पर आप लोगों ने इसको प्रेस करना है। उसके साथ साथ ये जो है ओपन हो जाती है और ऑटोमेटिकली यहाँ पर लाइट्स ओपन हो जाती है, आप लोग चेक कर सकते हैं। और इसके नीचे जो है काफी ज्यादा स्पेस दी गई है, आप लोग चेक कर सकते हैं। आपके जो है ना 3-4 बॉक्स तो आराम से आ ही सकते हैं। इसके साथ साथ नीचे आप लोगों को टायर मिलता है। और अब जो है हम लोग बिना टेस्ट के इसके अंदर के फीचर की बात करते हैं। यहाँ पर आप लोग चेक कर सकते हैं, यहाँ पर भी काफी स्टाइलिश दी जाती है। अब जो है टाइम काफी ज्यादा हो गया, अब टाइम आ चुका है इस गाड़ी के अंदर जाने का। तो अब जो बिना टेस्ट के चलते हैं अंदर और इसके फीचर आप लोगों से शेयर करते हैं। फिर के सभी हम लोग जो है ना यार गाड़ी के अंदर आ चुके हैं। गाड़ी का इंटीरियर भी आप लोगों को दिखाया जाएगा, बाकी आप लोग चेक कर सकते हैं, काफी स्टाइलिश है। और ये जो है टेपिंग लगाई गई है, मतलब ये जो है ना स्टाइलिश बनाया गया है। इसके साथ साथ यहाँ पर आप लोग चेक कर सकते हैं, यहाँ पर भी ये लगी हुई है और बाकी जो है काफी सारी की सारी सीट्स पर भी यही स्टाइल किया हुआ है। यहाँ पर जो है ना सबसे पहले मैं आप लोगों को इसके फ्रंट की बात करना चाहूंगा। तो यहाँ पर आप लोग चेक कर सकते हैं, यहाँ पर आप लोगों की गाड़ियाँ लॉक सब कुछ जो है ना सिस्टम दिया गया है। और इसके साथ साथ यहाँ पर आप लोगों को छोटा सा सिस्टम दिया गया है, यहाँ पर छोटा सा आप लोगों को गैप मिलता है, यहाँ पर आप लोग अपना फूड वगैरह रख सकते हैं। इसके साथ साथ यहाँ पर आप लोगों को बेस दी जाती है जहाँ से आप लोग म्यूजिक सुनेंगे। पर आप लोगों को AC दिया जाता है और यहाँ पर भी काफी स्टाइलिश जो है AC दिया जाता है, आप लोग चेक कर सकते हैं। यहाँ पर ये इस गाड़ी का स्टार्टअप आप लोगों को दिखाया जाएगा और साथ साथ यहाँ पर आप लोग अपनी लाइट्स को कहाँ एडजस्ट करेंगे वो आप लोगों ने इसके लेटेस्ट मॉडल में भी देखा था, ये जो है इस गाड़ी में भी है। इसके साथ साथ यहाँ से आप लोगों ने अपना जो है ना शीशा कंट्रोल सिस्टम करना है, लेफ्ट राइट कौन सा एडजस्ट करना है। और साथ ही साथ यहाँ पर आप लोगों को और कुछ भी जो है ना खास फीचर नहीं मिलता, आप लोग चेक कर सकते हैं। यहाँ पर आप लोग चेक करें यार, ऊपर यहाँ पर भी आप लोगों को जो है ना गैप दिया जाता है, आप लोग चेक कर सकते हैं। यहाँ पर आप लोग अपना सामान कुछ भी रख सकते हैं और यहाँ पर भी छोटी सी LCD दी जाती है वहाँ, और यहाँ पर LCD दी जाती है। वहाँ से तो गाड़ी अपना जो है ना स्टार्टअप दिखाती है, मतलब ये जो है गाड़ी का मीटर दिया जाता है। और इसके साथ साथ यहाँ पर आप लोग चेक कर सकते हैं यार, इसकी डिमांड है 43 लाख। तो यार कैसा है 43 लाख में? 43 लाख अच्छी है लेकिन नहीं यार कंडीशन रफ है यार। 43 लाख में 17 मॉडल है, ये भी देखो। इसका नया मॉडल तो यार 80 लाख का बता रहे थे कल। तो
साथ साथ यहाँ पर आप लोगों को जो है ना सारे का सारा सिस्टम दिया जाता है। यहाँ से आप लोग अपना इंडिकेटर सब कुछ जो है ना यहाँ से ही कंट्रोल सिस्टम, और यहाँ पर कुछ जो है ना आप लोगों को फीचर मिलते हैं। इस गाड़ी के जो है ना इतने फीचर का मुझे आइडिया नहीं है, मैं आपको जो है ना ऐसे शापर पाड़ दूँ। और यहाँ पर भी आप लोगों को जो है ना काफ़ी ज़्यादा फीचर दिए जाते हैं, 3-4 फीचर तो यहाँ पर भी आप लोग चेक कर सकते हैं। और ये जो है गाड़ी ऑटो है, यहाँ पर भी आप लोगों को 2 कप्स का गैप मिलता है, और साथ ही साथ यहाँ पर भी आप लोगों को छोटा सा स्पेस दिया जाता है। और इस गाड़ी का ये जो है भाई काफ़ी स्टाइलिश है, आप लोग चेक करें यार, ये तो मैंने जो है ना फर्स्ट गाड़ी में देखा, आप लोग चेक कर सकते हैं कि लेटेस्ट मॉडल में भी इस तरह का स्टाइल नहीं था। इसको ऑन करेंगे तो फिर आप लोगों को दिखाया जाएगा। साथ साथ यहाँ पर आप लोगों को एसी दिया जाता है, और ये इसका डबल इंडिकेटर है, आप लोग चेक कर सकते हैं वहाँ पर लग चुका है। और ये आप लोग चेक कर सकते हैं, ये जो है ना इसके साथ साथ ऑटो ये जो है सारा सिस्टम दिया गया है। और यहाँ पर आप लोग चेक कर सकते हैं इसका डैशबोर्ड, आप लोग चेक करें यार, ये जो है तो डैमेज, मगर फिर भी आप लोगों को खोल कर दिखा देते हैं। ये इसका छोटा सा डैशबोर्ड है यार, कुछ खास मज़ा नहीं आया। और यहाँ से और ये जो है ना स्पीड कम ज़्यादा होती है। हाँ वो तो समझ गए सब कुछ। और अब जो है ना यार इसका स्टार्टअप अभी करें, या फिर सबसे पहले तो आप लोगों को जो है ना इसके फ्रंट सीट पे बैठने के लिए ये आप लोगों को 2 चीज़ें दी जाती हैं। आप लोग हैंड फ्री भी यहाँ पर एडजस्ट कर सकते हैं, और USB का भी दिया जाता है, तो यहाँ पर अपना मोबाइल भी चार्ज लगा सकते हैं कुछ भी। और यहाँ पर फ्रंट पे बैठने के लिए मैंने सोचा आप लोगों को बताता चलूँ, यहाँ पर आप लोगों को ये दिया जाता है, और इसके साथ साथ लाइट्स आप लोगों को नहीं मिलती, आप लोग चेक कर सकते हैं। सिंपल आप लोगों को शीशा दिया जाता है, फिर इसके साथ साथ यहाँ पर आप लोगों को लाइट्स दी जाती हैं। ये जो है काफ़ी स्टाइलिश है, आप लोग चेक कर सकते हैं। ओ माय गॉड, काफ़ी स्टाइलिश है। अब इसको भी क्लोज करते हैं, और यहाँ पर आप लोगों को शीशा दिया जाता है, आप लोग चेक कर सकते हैं। इसको आप लोग कहीं पे भी एडजस्ट कर सकते हैं। और इसके साथ साथ यहाँ पर भी आप लोगों को छोटा सा गैप दिया जाता है, और यहाँ पर भी डैशबोर्ड इसका चेक करें यार। डैशबोर्ड बाहर से यार देखने में काफ़ी बड़ा लगता है, लेकिन अंदर जो है ना इतनी ज़्यादा स्पेस नहीं है जितनी मतलब बाहर से जितना बड़ा लगता है। इसके साथ ही साथ अब जो है हम लोग यहाँ पर भी आप लोगों को गैप दिया जाता है, मतलब आप लोग जो है ना अपना मोबाइल चार्ज कर सकते हैं। गाड़ी का इंटीरियर तो आप लोगों ने देख लिया। आप लोगों को अगर धूप लगती है तो आप ऐसे भी एडजस्ट कर सकते हैं। तो अब जो है ना यार बिना टाइम वेस्ट के हम लोग इसके बैक साइड की बात करते हैं। सबसे पहले आप लोगों को स्टार्टअप दिखाते हैं। चलो ये इसका रिमोट है, और ये अभी हम लोग इस गाड़ी को स्टार्ट करते हैं। यहाँ से आप लोगों ने ऐसे प्रेस करना है, तो ये जो है कुछ इस तरह ऑन होती है। ये आप लोग चेक करें, LCD जो है सबसे पहले ऑन हो चुकी है। अभी गाड़ी जो है स्टार्ट नहीं हुई, वो बता रही है कि आपके 2 डोर ओपन है। और इसके साथ साथ अब प्रेस करेंगे तो अब ये इस गाड़ी का स्टार्टअप है, आप लोग चेक कर सकते हैं यार, काफ़ी स्टाइलिश है। आप लोग चेक करें, इस गाड़ी का जो है ना स्टार्टअप है। और साथ ही साथ यहाँ पर जो है ना LCD भी ऑन हो चुकी है यार। यहाँ पर आप लोग चेक कर सकते हैं ये जो है भाई किस मोड में आप लोग चला रहे हैं, ये भी आप लोगों को वहाँ पर स्क्रीन में सब कुछ शेयर कर दिया जाता है। उसके साथ साथ यहाँ पर आप लोग इसके गेयर वगैरह भी चेक कर सकते हैं। और अभी जो है ये ऑन हो चुकी है, तो ये आप लोग चेक करें, यहाँ पर भी आप लोगों को जो है ना काफ़ी ज़्यादा जो है फीचर नजर आ रहे होंगे। उसके साथ साथ LCD भी काफ़ी स्टाइलिश है। ये जो है टच LCD आप लोग चेक कर सकते हैं, यहाँ से आप लोग कुछ भी कर सकते हैं, ये आप लोग चेक कर सकते हैं। और यहाँ से आप लोग अपना मोबाइल जो है कनेक्ट करके कुछ भी सुन सकते हैं। अगर आप लोगों ने इसको बैक जाना है तो यहाँ से, मतलब ये जो है ना V8 की तरह की टच सिस्टम दिया जाता है। अब लोग जो है ना यार बिना टाइम वेस्ट के गाड़ी के बैक साइड की बात करेंगे। अब हम लोग जो है ना यार इसके अंदर पेट्रोल नहीं रखते यार, ये बहुत ज्यादा इशू आजकल जो है ना चलता है। तो हम लोग जो है ना यार इसको क्लोज करते हैं। अब हम लोगों ने यहाँ से इसको ऐसे प्रेस करना है, तो देखते हैं हम जो है क्या हमें देती है। ये आप लोग चेक करें, ये कुछ इस तरह का फीचर आता है। और साथ ही साथ आता है कि गुड बाय भाई, गुड बाय। हम लोग जो है ना यार बिना टाइम वेस्ट के सीट की बात करते हैं, और फिर जो है निकलते हैं बैक साइड। साथ यहाँ पर आप लोग चेक कर सकते हैं, ये जो है ना काफी सिंपल दिया जाता है। आप लोग चेक कर सकते हैं, ये जो है ना आप लोगों को बिल्कुल सिंपल ही मिलेगा, जैसे मेहरान में मिलता है, कल्टस में मिलता है। आप लोगों ने जो है ना अपनी सीट को कहाँ पर एडजस्ट करना है। तो अब जो है हम लोग निकलते हैं बाहर, और हम लोग जो है ना यार बैक साइड पे बैठ तो चुके हैं। यहाँ पर आप लोग चेक कर सकते हैं, ये जो है सीट जो है मैक्सिमम सारी की सारी पीछे है, तो इतना जो है आप लोगों को गैप मिलता है। इसके साथ साथ यहाँ पर आप लोगों को स्पेस दी जाती है। यहाँ पर आप लोग जो है ना कुछ भी रख सकते हैं, लेकिन इन्होंने तो भाई करोला का जो है ना लोगो उतार के रखा हुआ, पता नहीं किसकी गाड़ी का उतारा हुआ है। यहाँ पर जो है ना आप लोगों को ऊपर भी स्पेस दी जाती है, और यहाँ पर आप लोग चेक कर सकते हैं, ये भी काफी स्टाइलिश है। इसके एक बारी में जो है ना ये आप लोगों को कुछ फीचर दिए जाते हैं। यहाँ पर आप लोगों को जो है ना स्पेस नहीं मिलती, यहाँ पर आप लोग फूड रख सकते हैं। ये तो काफी ज्यादा जो है ना सिंपल है। उसके साथ साथ यहाँ पर आप लोगों को लाइट्स दी जाती हैं। ये भी जो है ना काफी सिंपल है, लेकिन ठीक है यार, होने कुछ ना होने से बेहतर है। और यहाँ पर भी आप लोगों को जो है ना यार स्पेस नहीं मिलती है, आप लोग चेक कर सकते हैं। और इसके साथ साथ यहाँ पर आप लोगों को सीट बेल्ट दिए जाते हैं, जो कि हर गाड़ी में होते ही होते हैं। तो यार अब जो है ना निकले, आज की वीडियो यही थी यार, देख लिया होगा। और इसके साथ साथ यहाँ पर छोटी सी स्पेस मिलती है, और यहाँ पर आप लोगों को 1 कप फोल्ड मिल जाता है। यहाँ पर आप लोग जो है ना अपनी कॉफी रख के पी सकते हैं इजीली। तो यार अब जो है ना बिना टाइम वेस्ट के निकलते हैं बाहर। अब हम लोग जो है ना यार ऑल गाड़ी का रिव्यू कर लिया, बाकी आप लोगों ने देख लिया। आप लोगों ने जो है ना मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि आप लोगों को ये गाड़ी कैसी लगी। साथ साथ यहाँ पर आप लोगों ने कहाँ पर इसको एडजस्ट करना है, ये आप लोगों को 2 स्टाइल मिलते हैं। अगर आप लोगों ने फुल ऊपर करनी है तो यहाँ पर एडजस्ट कर सकते हैं,
और बाकी इसके इंजन की कंडीशन देखें यार, यहाँ पर जो है ना काफ़ी जो है रफ कंडीशन है यार। ये जो है ना असल में 17 मॉडल है इसलिए शायद होगा, और आज जो है ना ऊपर से बारिश हुई है इसलिए जो है ना गाड़ियाँ सारी गंदी पड़ी हुई थी। फिर आज की वीडियो आप लोगों ने देखी है यार, मुझे जो है ना उम्मीद करता हूँ कि अच्छी लगी हो यार। ये जो है गाड़ी 1 लाख चली है। फिर आज की वीडियो ख़त्म करते हैं, मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दें। थैंक्स फॉर वॉचिंग, अल्लाह हाफिज़।